लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। जरा सी बारिश में फिर पानी पानी हुई दिल्ली। एचसी ने पूछा हर साल क्यों होता है दलब्राव नई दिल्ली। J9 दिल्ली में सोमवार को हुई बारिश वाहन चालकों के लिए मुसीबत का सबब बन गई। भारी बारिश के कारण कई इलाकों में पानी भर गया, जिससे वाहनों की रफ्तार पर ब्रेक लग गया। वहीं जब वाहन चालकों ने वैकल्पिक मार्ग का रुख किया तो वहां भी उनका जाम से सामना हुआ। कई सड़कों पर जाम की यह स्थिति शाम तक बनी रही। वहीं दिल्ली में दलब्राव को दिल्ली हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए पूछा है कि बारिश में हर साल दलब्राव क्यों होता है। बारिश के कारण जगह जगह थमे वाहनों के पहिए। इस मौसम में यह दूसरी बार है जब बारिश के कारण दिल्ली में वाहन चालकों को जाम की समस्या झेलनी पड़ी। राजधानी में सुबह से ही बादल छाए हुए थे, लिहाजा बाहर जाने वाले ज्यादातर लोगों ने अपने वाहन का सहारा लिया। दोपहर में कई स्थानों पर तेज बारिश शुरू हो गई। दिल्ली में 30 जगहों पर जलभराव। इस कारण दिल्ली में करीब 30 स्थानों पर जलभराव हो गया, जिससे वाहनों की रफ्तार कम होने से जगह जगह जाम लग गया। भारी बारिश के बाद मिंटो रोड ब्रिज के नीचे हुए जलभराव के बाद यातायात कर्मियों ने इस सड़क को बंद कर दिया। वहां का ट्रैफिक डाइवर्ट किए जाने से कनॉट प्लेस, 12 खंबा रोड, बहादुर शाह जफर मार्ग पर वाहनों का दबाव बढ़ने से वाहन रेंग रेंग कर चलने को मजबूर हो गए। वहीं पुल मिठाई से कुतुब रोड, बर्फखाना से 30 हजारी, कनॉट प्लेस, जवाहरलाल नेहरू मार्ग व रंजीत सिंह फ्लाईओवर पर कई घंटों तक जाम लगा रहा। रानी झांसी रोड, आजाद मार्केट, जखीरा फ्लाईओवर और छत्ता रेल ब्रिज के समीप जलभराव के कारण यातायात व्यवस्था चरमरा गई। यातायात पुलिस अधिकारियों ने बताया कि बारिश शुरू होते ही क्षेत्र के सभी कर्मियों को सुचारू यातायात संचालन के लिए लगा दिया गया था, लेकिन सड़कों पर जल जमाव के कारण यातायात नियंत्रित करने में दिक्कत आई। जाम में फंसी रही एम्बुलेंस। सोमवार को बारिश के बाद दिल्ली गेट से ITO तक भीषण जाम लगने की वजह से बहादुर शाह जफर मार्ग पर एम्बुलेंस फंस गई। इन वाहनों के बीच से किसी तरह एम्बुलेंस को बाहर निकाला गया। बारिश में हर साल क्यों होता है दलब्राव। कोर्ट राजधानी में शुक्रवार को हुई बारिश से हुए जलभराव का हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया। पीठ ने दिल्ली सरकार व नगर निगमों को इस दिशा में उठाए गए कदमों की रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल व न्यायमूर्ति C हरिशंकर की पीठ ने हैरानी जताते हुए कहा कि आखिर हर साल दिल्ली में जलभराव क्यों होता है। पीठ ने दिल्ली के मुख्य सचिव को इस मुद्दे पर तुरंत सभी पक्षों की बैठक बुलाकर जरूरी कदम उठाने के निर्देश दिए। साथ ही 10 दिनों में स्टेटस रिपोर्ट पेश करने के आदेश दिए। मामले की अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। पीठ ने अधिकारियों से पूछा कि आखिर क्यों नहीं पूरी समस्या को सूक्ष्म तरीके से देखा जाता, ताकि इसका समाधान किया जा सके। कोर्ट ने कहा कि जलभराव की वजह से लोग अस्पताल समेत अन्य स्थानों पर समय से नहीं पहुंच पा रहे हैं। पूरी यातायात व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। इससे कई जलजनित बीमारी होती है। हाई कोर्ट ने इस मामले में स्थानीय निकायों के अलावा केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय, दिल्ली जल बोर्ड और दिल्ली सरकार को नोटिस जारी किया है। पीठ ने मुख्य सचिव को निर्देश दिया कि रिपोर्ट में यह जानकारी होनी चाहिए कि इस बाबत कदम उठाए जाने के बावजूद जलभराव क्यों नहीं रुक रहा है। पीठ ने आदेश दिया कि जलभराव वाले स्थानों को चिन्हित किया जाए और ऐसे क्षेत्र में चिकित्सा व्यवस्था उपलब्ध कराई जाए। पीठ ने जल बोर्ड से सीवरेज के संबंध में अलग से रिपोर्ट पेश करने को कहा। इसमें यह भी जानकारी मांगी गई कि कौन सा नाला कब बनाया गया था। दिल्लीवासी भुगत रहे हैं आप व भाजपा की लड़ाई का खामियाजा। माकन प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय माकन का कहना है कि थोड़ी सी बारिश में ही सड़कों पर पानी भर गया और नाले व नालियों का पानी ओवरफ्लो हो रहा है। अभी तो पूरा बारिश का मौसम ही पड़ा है। भाजपा और आप की लड़ाई का खामियाजा जनता भुगत रही है। पिछले 3 वर्षों की तरह इस वर्ष भी लोग मौसम का आनंद लेने के बजाय परेशानी उठाने को मजबूर होंगे। अब सरकार और निगम ने बारिश से निपटने के लिए इंतजाम नहीं किए हैं। माकन ने सोमवार को जारी बयान में कहा कि दिल्ली सरकार नाकामियों को छिपाने के लिए एलजी व अधिकारियों से लड़ाई का दिखावा कर रही है, जबकि सच्चाई है कि उसके पास दिल्ली की समस्याओं को सुलझाने के लिए समय नहीं है। सोमवार को हुई बारिश से पूरी दिल्ली में जाम लग गया। मुख्यतः
मिंटो रोड, तिलक ब्रिज, आश्रम से लाजपत नगर, रमेश नगर, राजा गार्डन, मायापुरी, आजाद मार्केट में लोग परेशान हुए। अजय माकन ने कहा कि भाजपा शासित नगर निगम दिल्ली को साफ रखने में असफल साबित हो रहा है। मानसून की थोड़ी बारिश होते ही दिल्ली में जलभराव और जाम परेशानी का सबब बन गया है। पिछले 3.5 साल में किसी भी वर्ष आप सरकार और नगर निगमों ने नालों से गाद निकालने का काम समय से पहले नहीं किया। यह कार्य 15 जून तक हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। रेलवे अंडरपास में फिर डूब गई बस। सोमवार को एक तरफ हाईकोर्ट जलभराव की समस्या का स्वतः संज्ञान लेकर दिल्ली सरकार से जवाब मांग रहा था, वहीं दूसरी तरफ तेज बारिश से दिल्ली वासी जाम और जलभराव से जूझ रहे थे। इस बीच मिंटो रोड स्थित रेलवे अंडरपास में पानी भरने से एक बार फिर बस क्लस्टर डूब गई। गनीमत रही कि घटना में कोई हताहत नहीं हुआ, लेकिन एक सप्ताह के भीतर 2 बार अंडरपास में बस डूबने से सिविक एजेंसियां कठघरे में हैं। इससे पहले गत शुक्रवार को जलभराव के कारण यहां 3 बसें डूब गई थीं। सोमवार को नई दिल्ली इलाके की ज्यादातर सड़कें दरिया में बदल गईं। रणजीत सिंह फ्लाईओवर मार्ग, तिलक ब्रिज, ITO, जवाहरलाल नेहरू मार्ग, दीनदयाल उपाध्याय मार्ग, बाबा खड़ग सिंह मार्ग, पचकुया रोड व कनॉट प्लेस इलाके की सड़कों पर जलभराव देखने को मिला। इतना ही नहीं, DU के जाकिर हुसैन कॉलेज में पानी भर गया। इधर आजाद मार्केट के निर्माणाधीन अंडरपास व रेलवे अंडरपास में भी पानी भर गया। निर्माणाधीन अंडरपास में 7 फीट की ऊंचाई तक पानी भर गया। कनॉट प्लेस जैसे पॉश इलाके में जल जमाव होने से नई दिल्ली नगर पालिका परिषद NDMC की कार्यशैली पर सवाल उठना लाजिमी है। 5 कदम पहले खत्म होती है सीमा। NDMC ने झाड़ा पला मिंटो रोड स्थित रेलवे अंडरपास से NDMC की सीमा करीब 5 कदम पहले खत्म हो जाती है, इसलिए NDMC अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ रहा है। NDMC के अधिकारी ने कहा कि PWD की रोड से पानी NDMC इलाके में आता है, इसलिए इसकी निकासी का इंतजाम PWD को करना चाहिए। 4-5 दिन में किया जाएगा अस्थायी समाधान। PWD ने अगले 4-5 दिन में अस्थायी समाधान करने का दावा किया है। PWD के प्रमुख अभियंता RK अग्रवाल का कहना है कि रेलवे अंडरपास में जलभराव को रोकने के लिए PWD ने अस्थायी समाधान करने का फैसला लिया है। इसके तहत यहां एक पोर्टेबल पाइपलाइन बिछाई जाएगी। इस पाइपलाइन से अंडरपास के अंदर जमा पानी को पंप के जरिए निकाला जाएगा। दरअसल DDU मार्ग पर बड़ी इमारत बनने से पहले इस पाइपलाइन को बंद कर दिया गया, जिससे यहां जलभराव की स्थिति पैदा हो जाती है।